जब एक हाथी का बच्चा पैदा होता है तो उसे पता भी नहीं होता है कि उसकी सूंड किस काम आती है। यानी वो सिर्फ इस उलझन में उलझा रहता है कि आखिर ये बवाल चीज काम किस लिए आती है। और पता नहीं होने की वजह से शुरुआत में ये अपनी सूंड को हेलीकॉप्टर की तरह घुमाने लगता है और कई बार तो दौड़ते दौड़ते उसकी सूंड पैरों में उलझ जाती है और वो धड़ाम से गिर पड़ता है। यहाँ तक कि पानी पीने के लिए अपनी सूंड का इस्तेमाल न करके सीधा मुंह पानी में घुसा देता है। लेकिन फिर वो अपनी माँ और अपने झुंड के सदस्यों को देखकर धीरे धीरे सीखने लगता है। लेकिन एक बार जब ये अपनी सूंड का इस्तेमाल करना सीख जाता है तो फिर ये इंसानों को भी हवा में उड़ा देता है।